तो हेलो मित्रों, कैसे हो आप सब। मैं बहुत दिन से वीडियो में डाल रहा था क्योंकि कुछ काम वगैरह में भेजा था। तो मैं यहाँ पर पार्क में घूमने के लिए तो मुझे एक भैया मिले हैं जो कार्टून वगैरह का ड्राइंग करते हैं। तो मैं दिखाता हूँ, आ जाइए इधर मेरे पीछे। कुछ बोलिए। तो मेरा नाम है विशाल कुमार और मैं भैया जी से मिला, भैया जी से मैं कहा तो मैं मिमिक्री करता हूँ। तो आप लोग तो मोटू पतलू कार्टून देखे ही होंगे। तो यहाँ पर मेरे ज़्यादातर मोटू जी होते हैं, मोटू महाराज। तो क्या कहते हैं, अरे बड़े भैया की जय हो, अरे पतलू, अरे खाली पेट टमाटर पटने का तीर, अरे गर्मा गर्म समोसे दो। अब वहीं पीछे से पतलू पतलू आ गए। तो पतलू क्या कहते हैं, अरे मोटू, गर्मा गर्म समोसा खाने के लिए तुम्हें चाय वाले के पास जाना होगा। मोटू समोसे खाओ, शुरू हो जा। तो अगर अच्छा लगा वॉइस तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।